और पाजी वो काली रोटी कैसा है कि मुझे हमेशा लगता था कि हिंदुस्तान में ना, जैसे हम विलायती बेकरी में चले जाएं तो ब्रेड्स कितनी अच्छी अच्छी दिखती है ना। ये चारकोल गोट चीज नान है। चारकोल गोट चीज तो आई टेक ब्लैक सेसमी, काला तिल, उसको पानी में भिगो के ग्राइंड करके मैदे में मिला के करते हैं। अब वो एक हेल्दी हो गई, तो हमने उसको एक्टिवेटेड चारकोल से कन्वर्ट करके ब्लैक तिल से बनाना शुरू कर। भाई साहब हेल्दी भी है। और उसके ऊपर बढ़िया पिज्जा हर्ब्स डालते हैं, चिली फ्लेक्स डालते हैं, गोट चीज का पूरा स्प्रेड होता है। आप वैसे ही खा लोगे वो।